लोकोमोटिव के पीछे लगा हुआ ये बोगी क्या काम आता है, आइए जानते हैं। जबकि भारतीय रेलवे की सारी ट्रेन है तो लोकोमोटिव से ये चलती है, फिर ये किस काम के लिए होता है। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप भी ट्रेन लवर हो तो मेरे छोटे चैनल सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना। तो पहले तो इस बोगी का नाम है जनरेटर कार या फिर इसे पावर कार भी कह सकते हैं। ये जनरेटर कार क्या काम करता है उससे पहले ये जानना जरूरी है कि किस प्रकार काम करता है। इस जनरेटर कार में डीजल इंजन प्लस अल्टरनेटर लगा हुआ होता है, जिसमें डीजल डालकर बिजली बनाई जाती है और वही बिजली पूरे कोचेज में सप्लाई होती है, जैसे कि फर्स्ट एसी, सेकंड एसी, थर्ड एसी, स्लीपर कोच, बैटरी कार और आपातकालीन।